प्रेस रिपोर्टर गब्बर ठाकुर। पंचायत घरघोड़ा में चारों तरफ गंदगी का आलम है। पानी गिरने से गंदगी घरों में घुस रहा है, साथ ही तालाब में जा रहा है। फैलने की आशंका नहीं किया जा सकता। नगर पंचायत घरघोड़ा में सफाई व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। नगर के निचली बस्तियों में नालियां जाम हो गई हैं और गंदगी से भर गई हैं। गौर करने वाली बात है कि नालियों पर लगा हुआ पीने का पानी का बोर भी है, जिसमें गंदा पानी जाने से इनकार नहीं किया जा सकता है। साथ ही गंदा पानी नगर की एकमात्र तालाब में भी जा रही है। गंदगी की वजह से मौसमी बीमारी ने अपना प्रकोप फैलाना शुरू कर दिया है और स्थानीय स्तर पर मलेरिया और अन्य बीमारियां शुरू हो गई हैं। गौरतलब है कि पिछले मोहल्ले में पिछले समय डायरिया का प्रकोप यहां पर झेला जा चुका है। अब देखने वाली बात होगी कि नगर परिषद कितनी गंभीरता से नगर की साफ सफाई पर ध्यान देती है। घर से स्पेशल रिपोर्टर श्रवण चौहान। हाईकोर्ट से जमानत मिलने के बाद